नमस्ते, राजू उषा किचन में आपका स्वागत है। आइए आज मैं टमाटर प्याज की चटनी बना रही हूँ। ये टमाटर है, ये प्याज है, ये सूखी लाल मिर्च, ये हरी मिर्च, ये हरी धनिया, ये करी पत्ता, ये चने की दाल, उड़द की दाल, सरसों और तलने के लिए तेल। इसमें थोड़ी ऑयल डाल लें। सरसों डाल दे थोड़ी सी। हो गई। अब इसमें चने दाल डाल दे, उड़द दाल, प्याज, 2-3 प्याज पड़ती है इसमें। थोड़ी सी प्याज से ये कर दे, थोड़ी सी करी पत्ता। जब ब्राउन हो लगते तब हम टमाटर डाल दें। इसमें थोड़ी हरी मिर्च डाल दें, लाल मिर्च ज़्यादा डालें, हरी मिर्च 1-2 डालें, लाल मिर्च ज़्यादा डालें। और टमाटर थोड़ा 2-3 ज़्यादा डालें, क्योंकि टमाटर की चटनी लगे डोसे के साथ बनती है। फ्राई करें अच्छी तरह से। थोड़ी सी इसमें नमक डाल दे स्वाद अनुसार, क्योंकि चटनी थोड़ा चटक मटक अच्छा लगता है। अब मेरी ये फ्राई तैयार होने वाली है चटनी के लिए। क्योंकि इसको बाद में मैं फ्राई करूँगी नहीं, बस जो है अभी हो जाएगी। मेरी फ्राई तैयार लीजिए। अब इसको जार में रख के रख लिया। लीजिए, अब मेरी डोसा बनेगी। ये मेरा डोसे का आटा है, मैं घर में ही तैयार करती हूँ डोसे का। हल्के हाथों से ऐसे फैला दें, थोड़ी हल्की ऑयल डाल दें ऊपर से। लीजिए, मेरी डोसा तैयार हो गई। लीजिए, मेरा डोसा टमाटर प्याज की चटनी तैयार है। थैंक यू।